तो एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर आसी आम सामने पहुंची। तो बर्तमान जहाँ खबर मिली माड़ी आसूची भयंकर बात्या। तो क्यों जिला को केते मात्रा वर्षा रही तार संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व जदि आपण माने ए पर्यंत हम चैनल को सब्सक्राइब करनाहांती ताले चैनल को एबे सब्सक्राइब करी पाखर थे बेल आइकन को दबे ऑल ओवर ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जब भी जे कोनसी एभली टॉप न्यूज अपडेट आपण माने हम चैनल माध्यम रे सर्वप्रथमे जानि परिबे। तो चलंतु जानिबा कोन रहिछि संपूर्ण अपडेट। 24 घंटा रे एही 7 जिल्ला रे प्रबल वर्षा, 5 जाए वर्षा अलर्ट, 5 तारिख जाए वर्षा अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। एवं ता सह राति रे लागिबो ब्रेक एवं आज राज्यर विभिन्न स्थान में पाग बदलवा सहित बड़ परिवर्तन देखा मिली। प्रबल खरा और गरम भितर काल बैशाखी वर्षा किछि मात्रा रे आश्वस्ति देव बोली पाणीपाग विज्ञान पक्षर सूचना मिली। पश्चिमबंग उपरे सक्रिय घूर्णिबलय सह एहा सहित जड़ित निम्नचाप रेखा ओडिशा पर्यंत व्यापी। यार प्रभाव में राज्यर विभिन्न अंचल में पागर परिवर्तन आसिबार संभावना रही। आसंता 24 घंटा 7 जिले में वर्षा हेबार संभावना थिबार आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, गंजाम और गजपति जिले में प्रबल झड़ वर्षा ने ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। केतेक स्थान में हठात पाग बदली पारे, किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा ने पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। एही समय घंटा प्रति 50-60 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। 29-30 तारिख पई केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। एही जिला गुड़िकरे पवनर बेग सह वर्षार प्रभाव अधिक रही पारे, किछि स्थान में प्रबल वर्षा हेबा ने पूर्वानुमान करा जायथिबार सूचना मिली। तो आपण मानक जिले में क्यों भली भाबे वर्षार प्रकोप रही कमेंट कर निश्चय कहतु। एवं जदि आपण माने गंजाम, भद्रक, बालेश्वर रु कहउचंती ताले सतर्क होई रहि जांतु, कारण काल बैशाखी वर्षार प्रभाव बहुत जोर आसीबार सूचना मिली। तो जदि ए भली टॉप न्यूज अपडेट जानिबा पई चाहउचंती ताले आपण माने आम चैनल सह जोड़ी हे रुहंतु। जदि आपण मानकु वीडियोटी भल लागिछि ताले वीडियोटी को लाइक करबा सहित वीडियोटी को संगसाथी मानक सहित बहु मात्रा रे शेयर करंतु। आ जदि आपण माने प्रथम थर पई आम चैनल को देखुचंती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करे नियंतु। ब्यूरो रिपोर्ट, दिनो जोड़िया।